अस्सलाम वालेकुम। ठीक हो? ठीक। अच्छा आप रहते किधर हैं? अपने घर में। आपका घर किधर है? जमीन पे। किसके साथ रहते हैं यही बता दें। मेरा कोई नहीं है दुनिया भर। अच्छा आप रोए तो मत। और क्या करूं? डांस कर ले डांस। कर दे पिस्तौल लेके आऊं साथ। मैं तो डर गई। लाऊं फिर पिस्तौल? क्या हो गया? मेरी स्केटिंग उधर आ गई आपके पास बाबा जी।